शिकार। ऋतु बसंत में एक प्रात आया या मन में करूं भ्रमण कुछ देर सुहावन पावन वन में। मन में ऐसा सोच हाथ में छड़ी उठाकर रुका नगर से दूर एक उपवन में जाकर। रांची से जब हुई प्रकट उषा की लाली मनमोहक बन गई प्रात की छटा निराली। हुआ थकन का भास मार्ग कुछ इतना चल के बैठ गया मैं निकट एक सरिता के जल के। थी सुंदर रमणीक कुंज सरिता तट उज्ज्वल बहती मंद समीर सुगंधित और अति शीतल। कलकल का सा मधुर शब्द होता क्षण क्षण में थी सुषमा सुगे लसी तटके कणकण में। मुग्ध हो गया देख धरा की अंगड़ाई को होकर चकित निहार रहा था हरियाई को। पग पर थे खेत खेत में सरसों फूली देख मनोहर दृश्य बदन की सुदबुद्ध भूली। कुछ पक्षी अभिराम बनाकर अपनी टोली नभ पर थे जा रहे बोलते मीठी बोली। सुंदर सुंदर श्वेत वर्ण के प्यारे प्यारे मानो नभ से टूट पड़े हो दिन में तारे। उनकी सहज उड़ान चित को अपने भाई उनकी यूं स्वाधीन देखकर ईर्ष्या आई। रस में विष की किंतु उसी क्षण पुड़िया घोली। हुआ धाए का शब्द किसी ने दागी गोली। उछल पड़ा मैं और विचार की टूटी धारा। हुआ भयंकर शब्द तुरंत मारा हुआ मारा। लगा हृदय में तेज तीर की नाई जाकर व्याकुल सा हो गया उठा फौरन घबरा कर। कई धाएं में हो बिलीन वा प्यारी बोली छिन भिन हो गई पक्षियों की वा टोली। देखा होकर दुखित चोट गोली की खाकर एक पक्षी निर्जीव गिरा धरती पर आकर। वह मारा का शब्द हर तरफ गूंजा वन में। झाड़ी से दो युवक तभी निकले उस क्षण में। कर में थी बंदूक एक के और कुछ गोली। बक्ष स्थल से लटक रही थी खाकी झोली। ऐसा कुछ उत्साह भरा था उनके मन में शत्रु पर जो विजय प्राप्त कर आए रण में। इसी युवक ने आह चलाकर भीषण गोली पक्षी के निर्दोष रक्त से खेली होली। यद्यपि था वह युवक किसी ऊंचे से घर का छाती में था किंतु हृदय उसकी पत्थर का था। पक्षी निर्जीव जहाँ वह गया लपकता खुश होकर भर लिया हाथ में लहू टपकता। बेदर्दी से पंख तले के और ऊपर के नोच नोच कर फेंक दिए सब एक एक करके। देख सका न मैं और मैं खूनी नजरारे को उसी जगह पर छोड़ निर्दयी हत्यारे को। आगे को बढ़ गया वहाँ से यूं मैं एक पल में डूबा हुआ अधीर हृदय की उथल पुथल में। करता हुआ सवाल यही मैं अपने मन से लौटा घर की ओर दुखी होकर उपवन से। कैसा है यह न्याय तुम्हारा कहो विधाता एक जीव का कष्ट दूसरे को सुखदाता। एक ओर उल्लास दूसरे ओर निराशा एक जीव की मौत एक का खेल तमाशा। हे पक्षी निर्जीव कहो क्या दोष तुम्हारा हत्यारे ने व्यर्थ किस लिए तुमको मारा। छोटा सा वह हाय तुम्हारा सुखमय जीवन सो भी ना जग देख सका इसका क्या कारण। है मानव के लाल अंत का को तू ही बता दे पशुओं से है भिन्न किस तरह या समझा दे। मानव कुल में जन्म और दानव के लक्षण कर लेता है भक्ष अभक्ष सभी कुछ भक्षण। उत्तम और सात्विक गुणों को आग लगाकर
मानवता को लज्जा रहा मानव कहलाकर। अंधकार से पूर्ण रात्रि का भोर कहाँ है, तेरे वो अज्ञान पतन का छोर कहाँ है।